ये देख रहे हो, मैंने सोचा था सबसे लास्ट वाली सीट्स लूँगा और देखो कहाँ मिला, कैबिन राइड करेंगे। नहीं सभी, अब कैबिन राइड होगी हमारी। देख रहे हो गाइस, मैंने सोचा था वो वाली सीटें मिलेंगी पीछे वाली। देखो एसी वाली बस है, अब एसी चालू हो गया, यहाँ पे भी सो रहा है, एसी है। तो सामने कैबिन राइड करेंगे आराम से फर्स्ट क्लास। जब मन करा ब्रेक लगा दूँगा, जब मन करा गियर में मार दूँगा ऐसे ढस्सा करके। तो 3 टिकटें बिठा ली भैया ने, देख रहे हो। एसी में अगर आप जाओगे तो 165, तो नॉन एसी 83 रुपये लगने हैं उसमें। चलते हैं अब।